Writings on the wall inside my head, inside of me. Holding all these thoughts beneath my skin. Can you believe it all? अब इसके थोड़े फीचर्स बताता हूँ मैं आपको। यहाँ पर हमारे बहुत ही अच्छे फ्रेंड है। व्हाट्स योर नेम सर? इनका नाम राहुल है। एंड जब भी आप सीपी के KTM के शोरूम में आएंगे तो आपको ये 24/7 अवेलेबल मिलेंगे, जो शोरूम की टाइमिंग्स है उनके अलावा। अब इनसे जानते हैं थोड़ा इस बाइक के मेन फीचर्स के बारे में। फीचर्स के अंदर देखो, इसके अंदर ओके, इसके अंदर आपका थर्मल सेंसर ओके, जैसे कि राइड बाय वाइड कहते हैं 390 के। एंड इसमें ट्रैक्शन कंट्रोल भी है। इसमें ट्रैक्शन कंट्रोल देगा, मोटरसाइकिल ट्रैक्शन कंट्रोल, ओके, शिफ्टर, सारी चीजें इसमें। तो इसमें स्लीपर क्लच भी है। स्लीपर क्लच आता है, वो भी आएगा सर 390 के अंदर आता है, 790 के अंदर स्लीपर क्लच भी है। इसके अंदर ब्लूटूथ सिस्टम नहीं है, इसके अंदर ऑप्शनेबल है, ओके। इसके अंदर इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें 4 मोड दे रखे हैं इस बाइक को रन करने के लिए। इसके अंदर ये 4 मोड दे रखे हैं। ओके, तो अगर मोटर ब्लॉग्स की लैंग्वेज में कहा जाए तो ये प्रॉपर से एक सुपर बाइक है, प्योर सुपर बाइक, नेकेड बाइक है, जिसको इजीली हर कोई तो नहीं, लेकिन जो मोस्टली प्रोफेशनल है वो इजीली राइड कर सकता है। जो लॉन्ग टूर्स वगैरह पे होते हैं, टूर राइड्स पे जाते हैं, लॉन्ग राइड्स पे, उसके लिए बेस्ट है। बेस्ट बाइक है 790 सर, फाइनली यहाँ पे इंडिया के अंदर आ चुकी है। मोस्टली KTM यूज़र जो होते हैं, कुछ यूज़र्स ये कहते हैं कि KTM की सीट बहुत हार्ड होती है, तो इसमें ये फीचर चेंज हुआ है या नहीं हुआ? इसके अंदर कंफर्ट के लिए मैं नहीं कहूँगा कि KTM कंफर्ट के लिए नहीं बनाता है। ओके, स्पोर्ट्स बाइक है, KTM में तो स्पोर्ट्स लेवल की बाइकें बनाता है। ओके, उसकी बाइक होती है एडवेंचरिंग के लिए, लॉन्ग राइड के लिए, राइड्स के लिए, ट्रैक के लिए ही होती है, ट्रैक राइड के लिए ट्रैक बाइक्स होते हैं। कंफर्ट के लिए नहीं सकते। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स, आपको ये बाइक कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं, और मैं इस शोरूम की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। और जिसको भी ये बाइक परचेज़ करनी हो वो इस डिस्क्रिप्शन में जाके इस एड्रेस के थ्रू यहाँ आ सकता है, और मिस्टर राहुल आपको मिलेंगे यहाँ पे, उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर मेरे थ्रू आएंगे तो मेरे व्यूअर्स को स्पेशली डिस्काउंट मिलेगा ना सर? डिस्काउंट देखिए, जो भी आप आएंगे, जो भी आपको बेस्ट डिस्काउंट होगा अभी दिवाली के टाइम पे, अगर आप स्पेशली लेते हैं तो आपको कम से कम डिस्काउंट मिलेगा।
बेस्ट डिस्काउंट मिलेगा और बेस्ट प्राइस में मिलेगा। तो इसका एक बार प्राइस जान लेते हैं कि ऑन रोड दिल्ली में कितने प्राइस पड़ेगा इसका। ऑन रोड प्राइस 9,72,000 का है और एक्स शोरूम इसका 8.63 9,72,000 का है ऑन रोड प्राइस एंड एक्स शोरूम प्राइस का 8.3694 इसका एक्स शोरूम प्राइस है, जो आपको सारे फीचर्स से लोडेड मिलेगी। एक नेकेड सुपर बाइक है, जो भी निंजा हटा के कावासाकी छोड़ के चेंज करना चाहता हूँ तो वो KTM की ये 790 ले सकता है। ये प्रॉपर प्रोफेशनल ट्रैक बाइक है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में, अगली वीडियो में। तब तक ये थोड़े शॉर्ट्स एंजॉय करिए और आगे के लिए बाय बाय, टेक केयर, गुड नाइट। लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को